10 बजे आप लोग आइए, हम लोग रहते हैं रोड पे, गाड़ी मिलेगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो वहाँ पे पकड़ना, ठीक है। मेन रोड पर होते हैं। हाँ तो वहाँ पे मिलेंगे आप लोग, तो वहाँ पे रुकेंगे, तो मिलेंगे अपना उधर कि आप लोग के लिए रुकेंगे वहाँ। नहीं, हम लोग ही मिलेंगे। हाँ तो मिलने से तो रुकने करेंगे। गाड़ी मिल जाएगा तो हम लोग चला जाएंगे, गाड़ी नहीं मिलेगा तो वहाँ पे आप लोग मिलेगा, ठीक है।